तो हम किसी की मौत पर जश्न मनाएंगे या हमें अफसोस होगा अगर हमारे घर में कोई मर जाता है किसी की मौत हो जाती है तो हम उस दिन कुरान की तिलावत करेंगे हम उस दिन उनके लिए सबका और खैरात करेंगे या हम ढोल बजाएंगे अगर कोई उस दिन ढोल बजाता है मुनीर भाई बहुत कॉमन बात है ये ये बात बहुत ज़्यादा बहुत समझाने की नहीं है अगर उस दिन हम ढोल बजाएंगे तो हमको तकलीफ़ होगी कि आज के दिन मेरे माँ बाप मेरी माँ का इंतकाल हुआ और मुनीर भाई अब्दुल्ला भाई सैफुल्ला भाई ये ये लोग जो है ढोल बजा रहा है तकलीफ़ होगी दस को हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तुम की शहादत हुई यजीदियों ने शहीद किया पानी बंद किया प्यासे इस दुनिया से रुखसत हो गए ऐसी हालत में अगर दस मुहर्रम को हमें क्या करना है हमें कुरान की तिलावत करनी है नौ और दस को रोज़े का अहतमाम करना है अल्लाह के रसूल वसल्लम ने फरमाया कि आशूरा में रोज़ा हैं। तो नौ और दस दो तीन रोज़ा ये ताज़िया बनाना निशान का लगाना इसमें हमको लगता है कम से कम पाँच सात हजार रुपये खर्च आएंगे इससे ज्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है मुझे अंदाजा नहीं है अगर उस पाँच दस हजार रुपये को हम बच्चों की तालीम पे खर्च करेंगे अपने ही बच्चों की तालीम पे खर्च करेंगे तो मैं पूछना चाहता हूँ कि ये बच्चे जब तालीम हासिल करेंगे तो कितना अच्छा रहेगा ये छोटे छोटे मसुआ आओ इतना तुम लोग